जो अंधेरी नगरी में पाजी और खाजा किस भाव से बिकता है तो अंधेरी नगरी में पाजी और खाजा दोनों टके से भाव से बिकता था अगर अगर जो कसाई ने पेड़ किससे तो मोल ली थी तो कसाई ने पेड़ एक गडरिये से मोल ली थी महंत ने गोवर्धन दास को क्या गोवर्धन दास को क्या सलाह दी थी तो महंत ने गोवर्धन दास को उस नगर में न रहने की सलाह दी थी क्योंकि जहां टका शेर टकाजी और टका शेर खाजा मिलता हो अगर जो ये पांच पो, राजा फांसी चढ़ने को क्यों तैयार हो गया तो राजा फांसी चढ़ने को तैयार हो गया क्योंकि महंत ने कहा था कि उस शुभ घड़ी में जो मरेगा वह सीधे स्वर्ग में जाएगा अगर जाइए बीजो प्रश्न के पांच छह वाक्य में उत्तर लिखिए जे मित्रों अपन ने परीक्षा ने अंदर का प्रश्न पूछा है पहलो गोवर्धन दास ने खुश होकर अंधेरी नगरी में ही रहने का फैसला क्यों किया तो गोवर्धन दास में महंत जैसी दूरदृष्टि नहीं थी उसे बस अपना पेट भरने की चिंता थी अंधेरी नगरी में टके से मिठाई मिलती थी गोवर्धन दास को मिठाई खाने का शौक था अंधेरी नगरी में रहकर वह कम पैसों में भी भरपेट मिठाई खा सकता था इसीलिए उसने अंधेरी नगरी में ही रहने का फैसला ले लिया था अगर जाइए अगर से जा बीजो के बकरी की मौत के लिए किस किस को अपराधी ठहराया गया राजा ने किसे किसे और क्यों फांसी चढ़ाने का फैसला किया तो बकरी की मौत के लिए कल्लू बनिया दीवार बनाने वाला कारीगर चुनने वाला कसाई और कोतवाल को अपराधी ठहराया गया अंत में राजा ने कोतवाल को फांसी पर चढ़ाने का फैसला लिया तो जो गोवर्धन दास पर पछताने की बारी क्यों आ गई तो गुरु महत का कहना न मानकर गोवर्धन दास ने अंधेरी नगरी में रहने का निर्णय किया था उसने सोचा कि कम खर्च में अधिक मजे के साथ वही रह सकता था। परंतु जब दुबला पतला होने के कारण कोतवाल फांसी से बच गया, तब सिपाहियों को, को न्याय अन्याय और दोष और निर्दोष की परवाह नहीं थी उन्होंने तो फांसी पर चढ़ने लायक व्यक्ति चाहिए था उनके द्वारा पकड़े जाने पर गोवर्धन दास को पछतावा पछताने की बारी आ गई ચોથો છે મહંત ગોવર્ધન દાસ મે સફળ કેસે નગરી શીર્ષક ક્યો દિયા ગયા તેનો જવાબ જોઈએ તો યથા રાજા તથા પ્રજા કહાવત ચરિતાર્થ કરતા હે કે એકાંકી મેં દીવાર ગીરને કે અપરાધ માં કઈ લોકો પર દોષ આ જાતા હૈ पर सब बचाव में सफल हो जाते हैं अंत में कोतवाल दोषी साबित होता है जिसका इस घटना से संबंध ही नहीं है जब अब कोतवाल की पतली गर्दन के कारण फंदे के लायक नहीं है वो इसलिए गोवर्धन दास को पकड़ा जाता है अंत में महंत की चतुराई से राजा स्वयं फांसी पर चढ़ जाता है इस प्रकार अंधेरी नगरी सचमुच अंधेरी नगरी है यहां सच पर झूठ में कोई भेदभाव नहीं की कोई भेद नहीं किया जाता है यहां ना कोई कानून है ना व्यवस्था अपराध कोई करता है और दंड किसी और को दिया जाता है इसीलिए इस पाठ को अंधेरी शीर्षक दिया गया है मित्रों थोड़ा कॉमेडी आवे वो पार्ट से कीजिए अंधेरी नगरी चौपट राजा टके टके शेर शेर खाजा तो अपने मूर्ख राजा के राज्य में अच्छे बुरे साधारण विशेष उचित अनुचित में कोई अंतर होता नहीं खाजा जैसी महंगी मिठाई भी बाजी के भाव बेची जाती है न्याय अन्याय में भी कोई कोई फर्क कोई फर्क नहीं रखा जाता है अंधेरी राज्य में अंधेरा ही अंधेरा दिखाई देता है आगे जाइए स्वर्ग जा सकता है हमको फांसी चढ़ाओ जल्दी करो तो विद्यार्थी मित्रों आने सको पावा शब्दों को खाली जगह पूरवा तरीक्षा तो तो पूछाए त्रा अथवा चार खाली जगह पूछाए મહંત અંધેરી નગરી ખાલી જગ્યા રહેનાથા સમય નહીં તુને ખાલી જગ્યા ધૂમધામ ક્યો નિકાલી તો આવશે કોતવાલ તુને સવારી ધૂમધામ ક્યો નિકાલી ચોથો મુજબ ખરી જગ્યા કો અંતિમ ઉપદેશને દો તો મુજબ શિષ્ય કો અંતિમ ઉપદેશને દો પાંચમો શુભ ગળી સ્વર્ગ તેને આપણે શું કહીશું પણ ઘણી વખત ની અંદર પૂછાય છે ચમડેકી ખાલકા બળા થયેલા ક્યાં કહેગે મશક આપણે જૂનું આઠમા ધોરણ ની અંદર જુમો ભીસ્તી પાઠ ભણતા હતા એમાં આવતું હતું

त्या सुधी जो जय हिंद जय भारत